यदि आप उनकी दृष्टि से सोचिए, पक्षियों की दृष्टि से, तो यह एक तरीके से यह उनकी पूरी ज़िंदगी जो है ना, वो उनको एक अपहरण के समान है। हमने उनको सिर्फ 2x2 के एक पिंजरे में आपने उसको बंद किया हुआ है। कितना दुखद होता होगा, उनके मन पे कितना बुरा प्रभाव होता होगा। बट थैंक्स टू पीटा इंडिया कि आपने एक ऐसे उद्देश्य के साथ आपने काम किया है और आपका काम जो निरंतर है, जिसके कारण कि हज़ारों पक्षी आज उन्मुक्त गगन में चैन की सांस ले रहे हैं।